सो है गाइस व्हाट्सअप क्या बोलते पब्लिक, चले फिर से एक धमाकेदार ब्लॉग लेके। तो गाइस आज मेरा साइकिल का हालत देखो, कुछ ऐसा हो गया मेरा साइकिल। देखो गाइस पीछे का चक्का सामने का चक्का दोनों ही गए और चक्का यहाँ पर है। तो गाइस आज मेरा साइकिल के करने वाले मेरा साइकिल का टायर को देखो, पिछले टायर को देखो पूरा घिस चुका है। और यहाँ पर देखो टायर से सूता निकल के चला है और ड्रिफ्ट वगैरह मारेंगे तो चक्का ब्लास्ट हो जाएगा। तो उसके लिए मेरा सामने का चक्का में बहुत बूटी है, सामने का चक्का का टायर पीछे चक्का में लगाने वाले। तो चलो वीडियो एंड तक देखो और मेरा चैनल पे अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। गाइस पहले चक्का का हवा निकाल लेते हैं। पूरा पंप खत्म। चलो अब इसको भी खोलते हैं। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. टायर ट्यूब भी निकल के चला है हाथ में। ये देखो गाइस सब कुछ अलग हो गया। पीछे का चक्का का हालत देखो गाइस, रुक जाओ दिखाते हैं। ये देखो गाइस, ये देखो गाइस सब सूता निकल के चला है बाहर में। और सामने का चक्का अच्छा है, अभी भी बूटी बूटी है, देखो ग्रिप है। और इसमें ये पूरा ये देखो ये गरीब का मैक्सिको कौन नहीं ये ट्यूब है और वो एक रिम है। तो चलो अब लगाते हैं, फिटिंग करते हैं। वीडियो देखो और कैसा लगे वीडियो कमेंट में ज़रूर बताओ। Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands,
चम्मच क्या हो गया? चलो ओ गाइस देखो खाने का चक्का भी लग गया। अब इसको पम्प देने को कर मेरे पास पम्प देने का पैसा नहीं है, इसको कम करेंगे कुछ देर बाद। तो गाइस वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताओ, और ये वीडियो था कि कैसे तुम पुराना टायर चेंज करके न्यू टायर लगाओ या फिर घर में इंस्टॉल करो। मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। आई लव यू ऑल, बाय।